Hello everyone, welcome to Raj Malhotra's IS. This is the Focus Prelims 2020 series in which we cover the current affairs in the form of MCQs. Today we will be discussing the current affairs of March, week 3, 2019. The first question is, consider the following statement regarding anti-satellite ASAT missile test mission Shakti. So, hamara ek anti-satellite missile test hua tha jiska naam mission Shakti rakha gaya hai. So the first statement is ASAT missiles are space weapons designed to destroy satellites for strategic defense purpose. Second, India became the fourth country to carry out an anti-satellite missile test. Third, the test goes against the outer space treaty. So isme hame correct options dekhne hain. So the first is right, ASAT missiles jo hoti hain wo space weapons hote hain for destroying the satellite for strategic defense purpose. हमारा जो भी satellites हैं in the space, उन्हें protection देने के लिए कि कल कोई हमारी satellites को destroy ना करे, हमने एक anti-satellite missile test किया था जो कि successful रहा था. इससे हम strategically defense एक provide कर पाएंगे अपनी satellites को outer space में. Second is also right, India became the fourth country after US and Russia and China jinke paas ye capacity hai, ise develop kiya gaya hai, anti-satellite missile test successfully kiya gaya hai. Third is, the test goes against the outer space treaty. To ye statement galat hai, it does not goes against the outer space treaty. So the correct answer is A, 1 and 2. Ab DRDO ne mission Shakti conduct kiya tha anti-satellite missile test from the Dr. APJ Abdul Kalam Island. To agar aapko pata hai Dr. APJ Abdul Kalam Island kahan pe hai, to please comment below in the comment section. And isse pehle US, Russia and China ne aisi technology develop ki hai. Ye test lower atmosphere mein kiya gaya hai, yani ki koi bhi space debris jo hai wo is test se nahi hoga. Thoda bahut jo bhi debris tha wo 2 weeks ke andar dharti pe gir gaya tha and it was not harmful. Ab ye outer space treaty ke bilkul khilaf nahi hai jo ki 1967 mein hui thi. India ne isko sign bhi kiya hua hai aur ratify bhi kiya gaya hai. Jo outer space treaty hai ye sirf yahi prohibit karti hai ki weapons of mass destructions use nahi kiye ja sakte outer space mein. So jo hamara mission Shakti hai, ye wala test is not against the outer space treaty. अब ये जो टेस्ट है ये लोअर अर्थ ऑर्बिट के अंदर किया गया है, यानी कि जिसका ऑल्टीट्यूड लेस देन 1000 किलोमीटर है एंड इट कैन बी एज लो एज 160 किलोमीटर अबव द अर्थ. ये जो ऑर्बिट होता है यहाँ पे नॉर्मली जो ट्रैवलिंग स्पीड है इट इज 7.8 किलोमीटर पर सेकंड. मतलब कि अगर एक सैटेलाइट लो अर्थ ऑर्बिट में है तो वो 90 मिनट्स में अर्थ का सर्कल पूरा कर लेगी. इनमें रिमोट सेंसिंग की या मिलिट्री पर्पस की या ह्यूमन स्पेस फ्लाइट रिलेटेड जो सैटेलाइट्स हैं उन्हें यहाँ पे रखा जाता है जिसमें अर्थ के सरफेस की इमेजिंग जरूरी हो, ऐसी सैटेलाइट्स को लो अर्थ ऑर्बिट में रखा जाता है क्योंकि 90 मिनट्स में पूरे अर्थ का सर्कल कर लेते हैं. तो शॉर्टर ऑर्बिटल पीरियड्स जिस प्रोजेक्ट के लिए रिक्वायर्ड हो वो लोअर अर्थ ऑर्बिट में प्लेस किए जाते हैं. इवन जो हमारे इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन होते हैं वो भी लो अर्थ ऑर्बिट में ही रखे जाते हैं. अर्थ ऑर्बिट्स को लेके हमारे एक वीडियो है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अगर आप जियोसिंक्रोनस, लो अर्थ ऑर्बिट इनके डिफरेंसेस को जानना चाहते हैं. नेक्स्ट इज, कंसीडर फॉलोइंग स्टेटमेंट्स रिगार्डिंग द नाइट्रोजन पॉल्यूशन. फर्स्ट, इट क्रिएट्स हार्मफुल एल्गल ब्लूम्स एंड डेड जोन्स इन आवर वाटरवेज एंड ओशियंस. मोस्ट एल्गल ब्लूम्स आर नॉट हार्मफुल बट सम प्रोड्यूस टॉक्सिंस एंड अफेक्ट फिश, बर्ड्स, मरीन मैमल्स एंड ह्यूमंस. The amount of nitrogen fixed by man through the industrial process has far exceeded the amount fixed by the natural cycle, making it a pollutant. So, isme hame correct statements dekhne hain. So, the first is right. Nitrogen pollution se algal blooms hote hain, jisse ki wo jo jitne bhi water mein nutrients hai, wo sare algae hi consume kar leta hai, jisse ki baakiyon ke paas required nutrients नहीं बचते हैं survive करने के लिए and algal blooms जहाँ पे होते हैं वहाँ पे water का color भी change हो जाता है. So this is right. Algal blooms सारे harmful नहीं होते हैं लेकिन कुछ algal blooms ऐसे होते हैं जो toxins produce करते हैं which affect the marine life as well as अगर वो फिर वही वाली fish अगर humans consume करते हैं तो फिर उनसे humans को भी नुकसान होता है.
थर्ड इज ऑल्सो राइट, जो नेचुरल नाइट्रोजन का साइकिल है वो हार्मफुल नहीं है, एटमोसफेयर जो नाइट्रोजन पाया जाता है वो भी हार्मफुल नहीं है, लेकिन इंडस्ट्रियल प्रोसेसेस के थ्रू हमने नाइट्रोजन को एक पॉल्यूटेंट बना दिया है. ज्यादा यूज ऑफ नाइट्रोजन इज ऑल्सो हार्मफुल फॉर दी सॉयल. तो ये हमारी फूड सिक्योरिटी को भी कहीं ना कहीं इम्पैक्ट करता है. सो ऑल ऑफ दी अबव आर राइट. ये है जो मैंने आपको फूड सिक्योरिटी वाला बताया कि नाइट्रोजन फर्टिलाइजर का एक्सेसिव अगर आप यूज करते हैं तो जो सॉयल है उसमें से न्यूट्रिएंट का डिप्लीशन होता है, तो वो एक बहुत ज्यादा हार्मफुल चीज है. नेक्स्ट, द मिलिट्री एक्सरसाइज मिलिट्री मित्र शक्ति इज हेल्ड बिटवीन विच ऑफ द फॉलोइंग कंट्रीज. तो द करेक्ट आंसर इज सी, इंडिया, श्रीलंका. तो ये आप याद रखिए. अभी हमने जितने भी हिंदी नाम वाली होती हैं ये या तो बांग्लादेश के साथ होती हैं या श्रीलंका के साथ होती हैं या नेपाल के साथ. तो ये आप याद रखिए, जो ज्यादा न्यूज में रही है वही याद रखनी है. नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग टाइप्स ऑफ कॉफी हैव बीन अवॉर्डेड दी जीआई टैग रिसेंटली. जीआई टैग्स वही याद रखने हैं या तो बहुत ज्यादा पॉपुलर प्रोडक्ट हो या फिर उस साल जो न्यूज में होता है, आउट ऑफ द ब्लू नहीं पूछा जाता है. सो कूर्ग अरेबिका कॉफी, वायनाड रोबस्ट कॉफी, चिकमंगलूर अरेबिका कॉफी, अराकू वैली अरेबिका कॉफी एंड बाबा बुढ़ागिरीस अरेबिका कॉफी. तो इसमें सारे के सारे जो कॉफी के टाइप्स हैं इन्हें जीआई टैग मिला हुआ है. इससे पहले एक सिक्स्थ टाइप है उसे भी जीआई टैग मिला है, जो हम आगे देखते हैं. तो कूर्ग से पता लगता है कि कूर्ग डिस्ट्रिक्ट है कर्नाटका का, वहां पे ये स्पेसिफिकली ग्रो होती है. वायनाड रोबस्टा कॉफी है जो वो केरला में प्रोड्यूस होती है एंड जो चिकमगलूर है वो चिकमगलूर कर्नाटका में प्रोड्यूस होती है जो कि डेक्कन प्लेटू में है. अराकू वैली अरेबिका कॉफी अराकू वैली में प्रोड्यूस होती है, आंध्र प्रदेश एंड उड़ीसा के रीजन में ये प्रोड्यूस होती है. ट्राइबल्स जो हैं वो इस कॉफी को प्रोड्यूस करते हैं और इसका जो प्रोडक्शन का तरीका है वो ऑर्गेनिक है. एंड लास्ट जो टाइप है बाबा बुढ़ागिरी अरेबिका कॉफी, ये भी चिकमगलूर डिस्ट्रिक्ट है, वहां पे भी वहीं पे प्रोड्यूस होता है जो कि कर्नाटका में है. नेक्स्ट, इंडिया में जो कॉफी कल्टीवेशन है हाईएस्ट वो सदर्न स्टेट में होता है, उनमें से भी सबसे ज्यादा प्रोडक्शन होती है 54% कर्नाटका में. तो ये आपको याद रखना है. इन फाइव टाइप्स के अलावा एक और टाइप है मॉनसून मालाबार रोबस्ता कॉफी, वो उसे भी जीआई टैग पहले दिया जा चुका है. इंडिया में जितनी भी कॉफी प्रोड्यूस होती है वो सारी शेड में प्रोड्यूस होती है एंड सारी की सारी कॉफी हैंड पिक्ड होती है. तो ये भी इंडियन कॉफी का एक यूनिक फीचर है, शेड में प्रोड्यूस करते हैं हम उसको एंड हैंड पिक्ड होती है. नेक्स्ट, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स रिगार्डिंग द जीआई टैग, दैट इज द ज्योग्राफिकल इंडिकेटर टैग. GI is a name or sign used on a product which corresponds to a specific geographical location or origin. Second, India as a member of WTO enacted the Geographical Indications of Good Registration and Protection Act 1999. Darjeeling tea was the first Indian product to get the Geographical Indication tag. GI tags can be given only to agricultural and textile products. So, isme hame incorrect options dekhne hain. So, फर्स्ट इज राइट. जी आई नेम जो है वो सिग्निफाई करता है, कॉरेस्पॉन्ड करता है एक प्रोडक्ट को जो कि एक स्पेसिफिकल ज्योग्राफिकल ओरिजिन से है या स्पेसिफिक एक लोकेशन है उसका. जैसे हमने कॉफीज देखी तो वायनाड वाली कॉफी वायनाड में ही मिलती है, चिकमंगलुरु वाली, तो वो ज्योग्राफिकल एक लोकेशन को बिलोंग करते हैं. सो दिस इज राइट. सेकेंड इज ऑल्सो राइट. इंडिया ने डब्ल्यू की मेंबरशिप के तहत ज्योग्राफिकल इंडिकेशन ऑफ गुड एक्ट 1999 लेके आए थे, जो इन पावर आया था 2003 में. नेक्स्ट इज ऑल्सो राइट. दार्जिलिंग टी जो थी वो फर्स्ट प्रोडक्ट था जिसको कि जीआई टैग मिला था. एंड फोर्थ इज रॉन्ग. एग्रीकल्चरल एंड टेक्सटाइल प्रोडक्ट्स के अलावा और भी है, इवन मैन्युफैक्चर्ड गुड्स जो हैं उन्हें भी जीआई टैग मिल सकता है. सो इनकरेक्ट इज फोर ओनली. अब इसमें आप देखो, वाइन एंड स्पिरिट ड्रिंक्स, फूड स्टफ्स, एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स, हैंडीक्राफ्ट, इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स, उनको सबको जीआई टैग मिल सकता है. जीआई टैग मिलने से फायदा है, एक तो उस प्रोडक्ट को लीगल प्रोटेक्शन मिल जाती है, अनऑथराइज यूज नहीं हो सकता उन जीआई प्रोडक्ट्स का अदर्स के किसी और के द्वारा. एंड कंज्यूमर्स को भी अगर एक जीआई टैग मिला प्रोडक्ट मिलता है तो उन्हें पता है कि इसमें ये डिजायर्ड क्वालिटी होगी, डिजायर्ड ट्रेट होगा इसके अंदर और वो प्रोडक्ट ऑथेंटिक होगा. इवन जो प्रोड्यूसर हैं उन्हें भी इंटरनेशनल और नेशनल मार्केट में अपना सामान बेचने में आसानी होती है. नेक्स्ट, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स रिगार्डिंग ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी.
It is a statutory body set up under the Energy Conservation 2001. The Bureau of Energy Efficiency assists the government in developing policies and strategies with a thrust on self-regulation and market principles with the primary objective of reduction of the energy intensity in the Indian economy. So, you will see that all of our electrical appliances have the BEE star rating. 1, 2, 3, this rating is so much, this is so efficient. So, you can ask questions about this. तो जो ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी है ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है सो दिस इज राइट एंड इट हैज बीन सेट अप अंडर द एनर्जी कंजर्वेशन एक्ट 2001 सो दिस इज राइट इसका मेन मकसद यही है कि ऐसे डेवलपमेंट करें पॉलिसीज की जिससे कि इंडिया की एनर्जी इंटेंसिटी जो है वो कम हो सो बोथ 1 एंड 2 आर करेक्ट अब मैन्युफैक्चरर्स जो हैं इंडिया में अप्लायंसेस के कुछ उनको मैंडेटरी है कि उन्होंने ये BEE स्टार रेटिंग देनी है ये जो लेबल्स फोटोज आपको दिख रही हैं ये लगाने ही लगाने हैं हर प्रोडक्ट को नहीं लेकिन जो एक्ट बोलेगा तो मैन्युफैक्चरर्स आर ऑफिशियली रिक्वायर्ड टू पुट दीज लेबल्स ये जो आपको फोटो में दिख रहे हैं एज पर दी स्टैंडर्ड्स एंड लेबलिंग प्रोग्राम जो कि 2006 में आया था जितनी अच्छी रेटिंग है उतना ही वो एनर्जी एफिशिएंट है तो दो टाइप के लेबल होते हैं एक बिग वंस एंड द स्मॉलर वन जो बिग लेबल्स होते हैं स्टार रेटिंग वाले वो उन अप्लायंसेस के लिए हैं जिनकी कांस्टेंट यूजेज है और जिनका कंजम्पशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी ज्यादा होता है तो इस लेबल पे इंफॉर्मेशन होती है कि इसका ईयरली कंजम्पशन कितना होगा ब्रांड नेम कितना है कैटेगरी कौन सी है एंड कितना ये साल में कितना कंजम्पशन करता है वो आपको यहाँ पे दिख जाता है तो आप ऐसे प्रोडक्ट्स बाय कर सकते हैं जिनकी एनर्जी कंजम्पशन कम है तो वो एनवायरमेंट के लिए भी अच्छा है और आपकी पॉकेट के लिए भी अच्छा है अब जो स्मॉल लेबल्स होते हैं ऐसे वाले ये उन प्रोडक्ट्स के लिए हैं जो ज्यादा एनर्जी कंज्यूम नहीं करते हैं ये सिर्फ इतना बता देते हैं कि ये अप्लायंस इतना एनर्जी कंज्यूम करता है ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं है बिग लेबल्स आर मोर इंपॉर्टेंट क्योंकि जो छोटा स्मॉल लेबल उन प्रोडक्ट्स को दिया जाता है जिनकी बहुत ही कम है एनर्जी कंजम्पशन जैसे कि सीलिंग फैन ट्यूबलाइट्स कंप्यूटर लैपटॉप एंड टेलीविजन नेक्स्ट इज कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट रिगार्डिंग सुंदरबंस सुंदरबंस काफी न्यूज में रहते हैं हर साल सो द फर्स्ट इज इंडियन सुंदरबंस आर ऑल्सो अ यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट एंड इज होम टू द रॉयल बंगाल टाइगर इट इज अ रामसर साइट एंड इट इज द लार्जेस्ट प्रोटेक्टेड वेटलैंड इन इंडिया सो फर्स्ट इज राइट जो इंडियन सुंदरबंस है ये आपको याद रखना है यहाँ पे इंडियन सुंदरबंस है दे आर अ यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट एंड रॉयल बंगाल टाइगर्स भी जो है वो यहाँ पे पाए जाते हैं इट इज ऑल्सो अ रामसर साइट एंड इंडिया का सबसे बड़ा प्रोटेक्टेड वेटलैंड है ये तो आपको याद रखना है कि लार्जेस्ट वेटलैंड नहीं लिखा है यहाँ पे लार्जेस्ट प्रोटेक्टेड वेटलैंड लिखा है बोथ फन एंड टू वर राइट अब जो इंडियन सुंदरबंस है एक सुंदरबंस है सुंदरबंस इंडिया में भी पाए जाते हैं ये वाला पार्ट इंडिया में है और ये वाला पार्ट बांग्लादेश में है ये एरिया पे मैंग्रोव पाए जाते हैं यहाँ पे डेल्टा जो फॉर्म होता है वो गंगा ब्रह्मपुत्रा और मेघना रिवर से बनता है जो कि बे ऑफ बंगाल में आके फॉल करते हैं ये रिवर्स यहाँ पे काफी रेयर और ग्लोबली थ्रेटन वाइल्ड स्पीशीज पाई जाती हैं रॉयल बंगाल टाइगर एस्चराइन क्रोकोडाइल वाटर मॉनिटर लिजर्ड एंड गंजेटिक डॉल्फिन एंड ऑलिव रिडले टर्टल्स वैसे तो बहुत सारी प्रजातियां यहाँ पे पाई जाती हैं एनिमल्स की प्लांट्स की लेकिन ये आपको याद रखना है कि ये तो आपको याद रखने ही रखने हैं कि ये यहाँ पे पाए जाते हैं जो ये वाटर मॉनिटर लिजर्ड है गिंजेटिक डॉल्फिन है ये भी काफी न्यूज में रहते हैं ऑलिव रिडले टर्टल्स है इसको लेके भी हमने क्वेश्चन पहले डिस्कस किया है जो यहाँ पे मैंग्रोव हैं ये सॉल्ट रेजिस्टेंट होते हैं जो सॉल्ट वाटर है उसमें भी ये अपना सर्वाइवल कर सकते हैं सो दिस इज इंपॉर्टेंट नेक्स्ट इज कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट द फर्स्ट पास द पोस्ट सिस्टम ऑल्सो नोन एज द सिंपल मेजोरिटी सिस्टम इज यूज इन डायरेक्ट इलेक्शन टू द लोकसभा एंड स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज Proportional representation system will allow parties to have their presence in the legislature according to the vote share instead of being wiped out completely even after getting a sizable vote share. तो इसमें हमें देखना है करेक्ट ऑप्शंस कौन सी हैं। ये जो आपका टॉपिक है ये आपका प्लस वन की एनसीईआरटी में भी दिया गया है जब भी इलेक्शंस होते हैं तब भी ये न्यूज में आता है फर्स्ट पास द पोस्ट सिस्टम हम इंडिया में यूज करते हैं जिसमें सिंपल मेजोरिटी है कि अगर 100 में से 30 एक पार्टी को मिले हैं वोट दो 20 एक को मिले हैं 15 एक को मिले हैं ऑल दो 50% से ज्यादा किसी को भी नहीं लेकिन इन सब में से सबसे ज्यादा इस पार्टी के पास है तो ये पार्टी जीतेगी फर्स्ट पास द पोस्ट की सिंपल मेजोरिटी इसके पास है उसके बाद हम लोकसभा और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली दोनों में ये सिस्टम यूज करते हैं दूसरा सिस्टम कौन सा हो सकता था
प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन सिस्टम, इसमें जितना उनका वोटिंग शेयर है उतना परसेंटेज की उनको सीट्स मिल जाएंगी। जैसे इनके पास 30% है तो 30% सीट्स इनको मिलेंगी, 20 इनको मिलेंगी, 20 इनको एंड 15 इनको मिलेंगी। तो सबको रिप्रेजेंटेशन मिलती है लेजिस्लेचर के अंदर। लेकिन इंडिया में इतनी बड़ा है इंडिया, इतनी सारी सीट्स हैं लोकसभा की एंड स्टेट असेंबलीज की, तो ये सिस्टम इंप्लीमेंट करना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है। ये सिस्टम इसराइल में है, इसराइल छोटी कंट्री है, वहां पे प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन सिस्टम है, हमारे यहाँ पे फर्स्ट पास द पोस्ट सिस्टम है। तो ऑल दो इवन अ पार्टी में नॉट बी दैट पॉपुलर, 30% इज नॉट दैट बिग ऑफ एन अमाउंट, लेकिन वो स्टिल जीत जाएंगी। दैट इज द फीचर ऑफ द फर्स्ट पास द पोस्ट सिस्टम। इसमें जो छोटी पार्टीज हैं, ऑल दो एक रीजन में उनको ज्यादा वोट भी मिले, तब भी वो ऑल ओवर कोई सीट नहीं जीत पाती हैं। नेक्स्ट, द केमिकल आउटलुक इज मैंडेटेड बाय विच ऑफ द फॉलोइंग ऑर्गेनाइजेशन? तो इसका करेक्ट आंसर है ए, यूनाइटेड नेशंस एनवायरमेंट असेंबली। अब जो ग्लोबल केमिकल आउटलुक है, यूनाइटेड एनवायरमेंट असेंबली ने मैंडेट किया था इसको बनाने के लिए। जो यूनाइटेड एनवायरमेंट असेंबली है, इसका हम आगे भी एक क्वेश्चन देखेंगे, ये प्रोग्रेस देखता है, ट्रेंड्स देखता है कि जो इनका ग्लोबल गोल है, एक यूनाइटेड नेशंस एनवायरमेंट असेंबली ने एक गोल दिया है कि जो भी केमिकल्स हैं एंड वेस्ट है उनका एडवर्स इम्पैक्ट मिनिमाइज करना है बाय द ईयर 2020। तो उस चीज को स्टडी करने के लिए ग्लोबल केमिकल्स आउटलुक को निकाला गया था। जो ये इम्पैक्ट कम करने की बात है, ये एजेंडा 2006 में सेट किया गया था। ये एक नॉन बाइंडिंग प्रिंसिपल है एंड अकॉर्डिंग टू दिस ग्लोबल केमिकल आउटलुक, जो हमें मिनिमाइज करना था इम्पैक्ट केमिकल्स एंड वेस्ट का, वो हम नहीं कर पाएंगे। अब ये मैंडेट किया था यूनाइटेड नेशंस एनवायरमेंट असेंबली ने, वो वर्ल्ड की सबसे बड़ी डिसीजन मेकिंग बॉडी है एनवायरमेंट से रिलेटेड। जितने भी यूनाइटेड नेशंस के मेंबर्स हैं 193, वो सबके सब इस असेंबली का भी पार्ट। नेक्स्ट इज कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स रिगार्डिंग द इलेक्टोरल बॉन्ड्स। इलेक्टोरल बॉन्ड्स विल अलाउ डोनर्स टू पे पॉलिटिकल पार्टीज यूजिंग बैंक्स एज एन इंटरमीडियरी। द इंटरेस्ट रेट ऑन दीज बॉन्ड्स इज फिक्स्ड बाय द आरबीआई। द इलेक्टोरल बॉन्ड्स विल कैरी द नेम ऑफ द पे एंड कैन बी बॉट फॉर एनी वैल्यू इन मल्टीपल्स ऑफ 1000, 10,000, 1 lakh, 10 lakh एंड 1 crore। तो इसमें हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट देखने हैं। तो पहला राइट है, इलेक्टोरल बॉन्ड्स के थ्रू जो डोनर हैं पॉलिटिकल पार्टीज को डोनेशन कर पाएंगे, लेकिन बीच में बैंक इंटरमीडियरी होगा। नेक्स्ट जो है वो गलत है, जो इलेक्टोरल बॉन्ड्स हैं उन पे कोई इंटरेस्ट नहीं मिलता है, सो फिक्स करने की तो बात ही नहीं है। सो दिस इज रॉन्ग, इलेक्टोरल बॉन्ड्स आर इंटरेस्ट फ्री, कोई इंटरेस्ट नहीं मिलता है। थर्ड इज ऑल्सो रॉन्ग, ये वाला पार्ट ठीक है, लेकिन इलेक्टोरल बॉन्ड पे पेई का नाम नहीं होता है, इसीलिए कॉन्ट्रोवर्शियल है कि आप बोलते हैं कि ट्रांसपेरेंसी लेके आनी है फंडिंग में, और प्लस दूसरी जगह पेई का नाम नहीं है इलेक्टोरल बॉन्ड पे। इवन पॉलिटिकल पार्टी को भी नहीं पता होगा कि कौन उनको डोनेशन दे रहा है। सो दिस इज रॉन्ग, द इलेक्टोरल बॉन्ड विल नॉट कैरी द नेम ऑफ द पेई। सो 2 and 3 आर रॉन्ग, सो द आंसर इज बी। अब इलेक्टोरल बॉन्ड काम कैसे करता है, कुछ एक नोटिफाइड बैंक है जो कि इस टाइम पे SBI है, वो चूज किया जाएगा, वो बैंक इलेक्टोरल बॉन्ड्स इशू करेगा। अब जो डोनेट करना चाहता है वो इन इलेक्टोरल बॉन्ड्स को खरीदेगा, चाहे चेक के द्वारा चाहे डिजिटल पेमेंट के द्वारा। फिर डोनर जो है वो अपनी चॉइस की पार्टी को विद इन अ स्पेसिफाइड टाइम फ्रेम वो बॉन्ड दे देगा खरीद के बैंक से। फिर वो पार्टी है वो उस बॉन्ड को अकाउंट में जमा कराएगी, जिसकी डिटेल्स वो इलेक्शन कमीशन को देगी। सो दिस इज द प्रोसेस। लेकिन ये इलेक्टोरल बॉन्ड सिर्फ उन्हीं कंपनी पार्टीज को दी जा सकते हैं जो कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट के अंडर रजिस्टर्ड है एंड जिनका रिसेंट जनरल इलेक्शन में एटलीस्ट जिनको 1% ऑफ दी वोट्स मिला है। इलेक्टोरल बॉन्ड्स लाए गए हैं ताकि ट्रांसपेरेंसी इंक्रीज की जा सके, और जो ये डोनेशंस होंगी इन पे टैक्स डिडक्शन भी मिलेगा। एंड इलेक्टोरल बॉन्ड्स पूरा साल अवेलेबल नहीं होते हैं, हर क्वार्टर के पहले 10 दिन में, एंड जिस साल इलेक्शंस होंगे लोकसभा के उस साल थोड़ा ज्यादा टाइम के लिए अवेलेबल होंगे। इंडिया का कोई सिटीजन इन बॉन्ड्स को खरीद सकता है, या वो लोग, वो कंपनी जो कि इंडिया में रजिस्टर्ड है वो ही इन बॉन्ड्स को खरीद सकते हैं। पहले लिमिट होता था कि 1% ऑफ प्रॉफिट है वही कंपनीज एज डोनेशन दे सकते थे पॉलिटिकल पार्टीज को, लेकिन अब वो लिमिट हट गया हुआ है इलेक्टोरल बॉन्ड्स के आने के बाद। नेक्स्ट इज कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स रिगार्डिंग डोमेस्टिक सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट बैंक्स। अकॉर्डिंग टू आरबीआई दीज आर सम बैंक्स।
became systematically important due to their size, cross-jurisdictional activities, complexity, and lack of substitute and interconnection. Banks whose assets exceed 2% of GDP are considered part of this group. Only public sector banks can be declared as D-SIBs, that is the domestically systematically important banks. So the first statement is right. इनमें कुछ ना कुछ इन बैंक्स का कोई सब्सटीट्यूट नहीं होता है, इंटरकनेक्शन होता है और कॉम्प्लेक्सिटी होती है, उनका साइज बहुत बड़ा होता है. दीज आर द बैंक्स विच आर टू बिग टू फेल, तो वो डीसिप्स होते हैं, दिस इज राइट. एंड ये वो बैंक्स है जिनका एटलीस्ट एसेट जो है हमारी जीडीपी के 2% से ज्यादा होगा. कि अगर इंडिया की जीडीपी 100 है तो अगर बैंक की एसेट्स 2% से ज्यादा हैं जीडीपी की वैल्यू से तो वो डीसिप्स की कैटेगरी में आते हैं. थर्ड इज रॉन्ग बिकॉज डीसिप्स इस टाइम पे हमारे पास तीन है, आईसीआईसीआई, एसबीआई एंड एचडीएफसी. तो आईसीआईसीआई भी प्राइवेट है और एचडीएफसी भी प्राइवेट है, तो पब्लिक प्राइवेट दोनों ही डीसिप्स हो सकते हैं. सो दिस इज रॉन्ग, सो द रॉन्ग इज C3 ओनली. नेक्स्ट, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट रिगार्डिंग द यूनाइटेड नेशंस एनवायरमेंट असेंबली. द यूनाइटेड नेशंस एनवायरमेंट असेंबली इज द वर्ल्ड हाईएस्ट लेवल डिसीजन मेकिंग बॉडी ऑफ द एनवायरमेंट. द एनवायरमेंट असेंबली मीट्स एनुअली to set priorities for global environmental policies and develop international environmental law. The assembly is the governing body of the United Nations Environment Program. इसमें हमें correct options देखने हैं, तो first is right. ये हमने पहले भी discuss किया कि world की सबसे बड़ी highest level decision making body है जहाँ तक के environment की बात होती है. Second is wrong क्योंकि annually नहीं biannually मिलता है, मतलब कि 2 साल में एक बार ये body मिलती है. इसमें सारे जो environment ministers हैं वो मिलते हैं. So this is wrong. Third is right. ये United Nations Environment Program की governing body है. So the correct answer is 1 and 3. अब ये biannually मिलती है और ये भी पहले बताया जा चुका है आपको कि universal membership है, 193 member states हैं इसके, और ये हर 2 साल बाद नैरोबी कीनिया में ही मिलते हैं. So this is the place where they meet all the environmental ministers. So these were the questions for today. जितने भी videos हैं वो एक आपको playlist में मिल जाएंगे and you can download all the questions and their answers from the PDF that is always given in the description. उसमें आपको link मिलेगा. So thank you so much.